इस वक्त की बड़ी खबर पर नजर डालते हैं। कफ सिरप विवाद में डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक का बड़ा बयान सामने आया है। औषध नियंत्रण विभाग ने यूपी में कोल्ड्रिफ्ट कफ सिरप बैन किया है। यूपी सरकार ने कोल्ड्रिफ्ट कफ सिरप नहीं खरीदा। तो इस वक्त की बड़ी खबर, डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक ने साफ तौर पर कहा है कि कफ सिरप विवाद में स्वास्थ्य मंत्री ब्रजेश पाठक और डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक का बड़ा बयान यह है कि उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि यूपी सरकार ने कोल्ड्रिफ्ट नाम का कोई कफ सिरप नहीं खरीदा है। साथ ही औषध नियंत्रण विभाग ने यूपी में इस कफ सिरप को बैन कर दिया है। जिस कफ सिरप को लेकर के देश में विवाद छिड़ा है, बच्चों की अस्वाभाविक मौत हुई है, बहुत ही दुखद है। हमारी सरकार ने कभी भी ऐसे कफ सिरप को नहीं खरीदा है और मैंने एडवाइजरी भी जारी की है पूरे प्रदेश के नागरिकों को कि ऐसे कफ सिरपों से बचें, बिल्कुल ना उनका उपयोग में बच्चों के लिए करें। और कल ही औषध नियंत्रण विभाग ने इसको उत्तर प्रदेश में बैन कर दिया है। तो देखिए, जिस तरह से एमपी में हमें देखने को मिला था कि कोल्ड्रिफ्ट जो कफ सिरप है उसकी वजह से कई बच्चों की किडनी खराब होने की वजह से मौत हो गई। कोल्ड्रिफ्ट सिरप के इस्तेमाल से कई बच्चों की एमपी में मौत हुई है। मध्य प्रदेश में अब तक 16 बच्चों की जान चली गई है। राजस्थान में भी खबर आई है कि 3 बच्चों की इस कफ सिरप को पीने से मौत हो गई। कोल्ड्रिफ्ट कफ सिरप एमपी, राजस्थान, केरल, तमिलनाडु और महाराष्ट्र में पूरी तरह से अब बैन कर दिया गया है। यूपी सरकार ने भी कोल्ड्रिफ्ट कफ सिरप पर बैन लगा दिया है। अभी आपने सुना था कि किस तरह से डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक ने साफ तौर पर कहा है कि यूपी में इस सिरप को नहीं खरीदा गया है और ना ही इसका इस्तेमाल किया जाएगा।